हेलो फ्रेंड्स आपण मानक ओडिशा जॉब रे स्वागत। रेलवे ग्रुप डी रो सिलेबस कौन रही एग्जाम केबे होबो एग्जाम पैटर्न कौन रहिबो सिलेक्शन केमिति होबो समस्त डिटेल्स मैं आपको ये वीडियो माध्यम रे जणैबी। तेबे डिटेल्स जानिया पई वीडियोटी को शेष पर्यंत देखंतु। आपण जदि ओडिशा एवं सेंट्रल गवर्नमेंट तरफ आसुथिबा जॉब नोटिफिकेशन विषय रे जानिबा को चाहुचंती ताहाले आम चैनल को सब्सक्राइब करंतु एवं नोटिफिकेशन बटन को ऑन करी रखंतु जहाँफल जिते भी गवर्नमेंट तरफ किसी भी जॉब नोटिफिकेशन आसो आपड़ सर्वप्रथम जानीपर। तेज चलतु आज नोटिफिकेशन विषय डिटेल्स जाना। तो फ्रेंड्स एटारे देखो रेलवे ग्रुप डी नोटिफिकेशन अनुसार यार एग्जाम स्टार्ट हम 15 डिसेम्बर 2020 रु स्टार्ट हो। आप जानते हूँ रेलवे ग्रुप डी पोस्ट नेम थिला एवं नंबर ऑफ वैकेंसी भी थिला 1,03,769 पोस्ट। देखो आप एग्जाम कौन कौन हम एग्जाम पैटर्न मुझे कही रखुची। जनरल साइंस रे आपनकर 25 टी क्वेश्चन आसीबो, मैथमेटिक्स रे भी 25 टी क्वेश्चन आसीबो, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग रे 30 टी क्वेश्चन आसीबो, जनरल अवेयरनेस एंड करंट अफेयर्स से 20 टी क्वेश्चन आसीबो। आपन टोटल ऊपर 100 मार्क आसीबो एवं आपन को टाइम ड्यूरेशन दिया जिवो 90 मिनिट। तेणु आपन को 90 मिनिट रे 100 मार्क रो क्वेश्चन लो आंसर दवा पई पड़िबो। पोस्ट नेम कौन कौन थिला आपन जानिथिबे। मैकेनिकल डिपार्टमेंट थिला असिस्टेंट वर्कशॉप, असिस्टेंट CNW, असिस्टेंट लोकोसीड डीजेल कैटेगरी थिला एवं इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट थिला देखो असिस्टेंट ब्रिज, असिस्टेंट ट्रैक मशीन, असिस्टेंट वर्क्स, असिस्टेंट वर्कशॉप और ट्रैक मेंटेनर ग्रेड IV। और इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट थिला असिस्टेंट लोकोसीड, असिस्टेंट ऑपरेशन, असिस्टेंट TL&SC, असिस्टेंट TL&SC वर्कशॉप। और स्टोर डिपार्टमेंट थिला असिस्टेंट डिपोट, ट्रैफिक डिपार्टमेंट थिला असिस्टेंट पॉइंट मैन, मेडिकल डिपार्टमेंट थिला हॉस्पिटल असिस्टेंट, SNT डिपार्टमेंट थिला असिस्टेंट सिग्नल एंड टेलीकॉम। और जोन वाइज वैकेंसी डिटेल्स तो आपन एठी देखि पारुथिबे। तो सेंट्रल रेलवे रे 9,345 टी, ईस्ट सेंट्रल रेलवे रे 3,563 टी, ईस्ट कोस्ट रेलवे रे 2,555 टी, ईस्टर्न रेलवे CLW एंड मेट्रो रे 10,873 टी, नॉर्थ सेंट्रल रेलवे एंड DLW रे 4,730 टी, नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे MCF एंड RDSO रे 4,002 टी, नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे रे 5,249 टी, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे रे 2,894 टी, नॉर्थर्न रेलवे DMW एंड RCF 13,153, साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे 1,664, साउथ सेंट्रल रेलवे 9,328, साउथ ईस्टर्न रेलवे 4,914, साउथ वेस्टर्न रेलवे एंड RWF 7,167, साउथर्न रेलवे एंड ICF 9,597, वेस्ट सेंट्रल रेलवे 4,019 एवं वेस्टर्न रेलवे रे 10,734 पोस्ट थिला। देखो आपनर सिलेक्शन प्रोसेस कौन रहिबो। आपन 3टी स्टेप रे सिलेक्शन करा जिवो। फास्ट आपन को कंप्यूटर एग्जाम दवा पई पड़िबो जाके CBT को जाय कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट एवं लास्ट रे आपन को सेकेंड रे आपन को फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट दिया जिवो। देन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा जिवो। ए फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट केमती होबो मो मध्ये आपन कहि देबी। तबे यार सिलेबस एबे देखंतु। मैथमेटिक्स आपन जो 25 मार्क पड़ो तार सब्जेक्ट सबू एठारे लिखाई आप देखिपे। नंबर सिस्टम, बदमाश, डिसिमल्स, फ्रैक्शन, LCF, SCF, रेशियो एंड प्रोपोर्शन, परसेंटेज, मेंसुरेशन, टाइम एंड वर्क, टाइम एंड डिस्टेंस, सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट, प्रॉफिट एंड लॉस, अलजेब्रा, जियोमेट्री एंड ट्रिगोनोमेट्री, एलिमेंटरी स्टैटिस्टिक्स, स्क्वायर रूट, एज कैलकुलेशन, कैलेंडर एंड क्लॉक, पाइप्स एंड टर्न एटसेट्रा। एवं देखो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग रे आपनकर 30 मार्क आसीबो। एथरे आपन देखि पारथिबे एनालिसिस, अल्फाबेटिकल एंड नंबर सीरीज, कोडिंग एंड डिकोडिंग, मैथमेटिकल ऑपरेशन, रिलेशनशिप, सिंबोलिज्म, जोमिलिंग, वेन डायग्राम, डाटा इंटरप्रिटेशन एंड सफिशिएंस, कंक्लूजन एंड डिसीजन मेकिंग, सिमिलरिटी एंड डिफरेंस, एनालिटिक रीजनिंग, क्लासिफिकेशन, डायरेक्शन स्टेटमेंट, आर्गुमेंट्स एंड एसम्पटेशन एटसेट्रा। मो जनरल साइंस रे देखो एथरे भी आपनकर 25 मार्क पड़िबो। एथरे देखो द सिलेबस अंडर दिस सेल कवर फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड लाइफ साइंस ऑफ 10th स्टैंडर्ड लेवल। तो आपनकर 10th स्टैंडर्ड लेवल अनुसार आपनकर फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड लाइफ साइंस विषय आपनकर जनरल साइंस आसीबो। एवं जनरल अवेयरनेस एंड करंट अफेयर्स रे देखो आपनकर एटा 20 मार्क आसीबो। या भितर आपनकर रहिबो जनरल अवेयरनेस एंड करंट अफेयर्स इन साइंस एंड टेक्नोलॉजी, स्पोर्ट्स, कल्चर, पर्सनालिटी,
इकोनॉमिक्स पॉलिटिक्स एंड एनी अदर सब्जेक्ट ऑफ इम्पोर्टेंस। और आरआरसी ग्रुप डी एग्जाम पैटर्न फॉर सेकेंड स्टेज पीईटी। देखो तो फास्ट तो आपटा को जानी आपन को कंप्यूटर बेस रे एग्जाम देवाई पड़ो दे सारे पर आपणकर यार सिलेक्शन आसो देन आपणकर फिजिकल फिटनेस दिज्व। तो मुझे फिजिकल कौन एग्जाम हम मुझे कही रखुच्छी। देखो मेल मु फास्ट कही रखुच्छी तो शुड बी एबल टू लिफ्ट एंड कैरी 35 kg ऑफ वेट फॉर ए डिस्टेंस ऑफ 100 मीटर इन 2 मिनिट इन 1 चांस विदाउट पुटिंग द वेट डाउन। तो आपको 35 kg रो किसी जिनस दिज्व जहाँ को आप उठे 100 मीटर आपन को 2 मिनिट रे आपन को क्लियर करिया दौड़िया पड़ो माने विदाउट पुटिंग रे माने आपन ताकू तले न पकई आपन ताकू 35 किलो जिनिस को 100 मीटर आपन 2 मिनिट रे कंप्लीट करिया पड़ो। एवं देखो सेकेंड रे होची शुड बी एबल टू रन 1000 मीटर इन 4 मिनिट 15 सेकेंड। तो आपन को 1000 मीटर दौड़िया पड़ो 4 मिनिट 15 सेकेंड भितर आपन को कंप्लीट करिया पड़ो। तो ये सब आपन वन चांस ही अच्छे। आपन जदि फास्ट टाइम रे भी जदि आपन फेल हो गले ताले आपन को सिलेक्शन हम ना तेणु आपको ये सब वन चांस ही दिज्व कंप्लीट करने। तो आपड़ जदि फॉर्म एप्लाय कर प्रैक्टिस कर दिंतु कहीं एग्जाम बहुत जल्दी हो। फीमेल मानक देखु शुड बी एबल टू लिफ्ट एंड कैरी 20 kg ऑफ वेट फॉर ए डिस्टेंस ऑफ 100 मीटर्स इन 2 मिनिट्स इन 1 चांस विदाउट पुटिंग द वेट डाउन। एमानक मध्य सही एका जिनस किंतु आपन को फीमेल मानक 20 kg आपन को वेट जिनस उठे 100 मीटर दौड़िया पड़ो 2 मिनिट रे आपन कंप्लीट करेंगे 1 चांस विदाउट पुटिंग द वेट डाउन। तो आपन तो या मतलब बुझी जाइए। एवं शुड बी एबल टू रन 1000 मीटर इन 5 मिनिट 40 सेकेंड। तो आपन को 1000 मीटर दौड़िया पड़ो 5 मिनिट 40 सेकेंड सी वन चांस गोटे चांस आपन को दिज्व। एवं देखो लास्ट रहा वेरिफिकेशन। आपड़ एसबू कंप्लीट हो सारा पर आपन जदि सिलेक्शन आसला ताले आपनकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से मैंने आपन को कॉल करेंगे। कॉल कर सारा पर आपनकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो तो आपन जॉब पाइबे। तो फ्रेंड्स ये थिला आज भिडियोटी केमती लगिला एवं जदि किसी डाउट थाए कमेंट बॉक्स निश्चित भाव में जनइबे। भिडियोटी भल लगी लाइक एवं शेयर करूँ जहाँफल इनफर्मेशन समस्त पाखे पहुँची पार। थैंक यू।